हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और दोबारा मैं आपका वेलकम करता हूँ आपके ही टेक्निकल चैनल टेक्निकल पॉइंट पे। दोस्तों, इससे पहले जितने भी वीडियो में रिकॉर्ड किया करता था ये मैं Asus Zenfone Max Pro M1 जो मेरे पास 6GB रैम वाला वेरिएंट है, इस फ़ोन से ही मैं वीडियो रिकॉर्डिंग करता हूँ और ऑडियो भी इसी से हो जाता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जैसे कि काफ़ी पीरियड से मैं देखते आ रहा हूँ कि यहाँ पर ज़्यादातर यूट्यूबर जो है या जो वीडियो रिकॉर्डर्स होते हैं तो वो इस्तेमाल करते हैं अपनी ऑडियो को रिकॉर्ड करने के लिए बोया BY-M1 को। तो दोस्तों यहाँ पर ये माइक्रोफोन है, लाविलियर माइक्रोफोन है और कंडेंसर माइक्रोफोन है जो काफ़ी बेस्ट माना जाता है इस प्राइस सेगमेंट में। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने सोचा कि चलिए मैं भी आगे के सारे वीडियो मेरे जो है वो इसी से रिकॉर्ड करूँ। तो सोचा कि ये मंगा लेता हूँ। यहाँ पर मैंने ऑनलाइन जो इसे ऑर्डर करके अमेजोन से मंगाया है। अगर आप इसे खरीदना चाहें तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक अवेलेबल है, एफिलिएट लिंक है। आप चाहे तो इस लिंक से जाकर भी परचेस कर सकते हैं। इस फोन को मैंने 814 रुपये में इसे खरीदा है। हालांकि इसकी अगर MRP अगर देखें तो यहाँ पर 1600 अराउंड है, तो यहाँ पर 1650 रुपये जो है इसकी MRP है, लेकिन ये 800 के अराउंड अभी जो है वो मिल जाता है। फिलहाल अभी मैं आपको बताने वाला हूँ इसे अनबॉक्स करके कि इसमें क्या क्या कंटेंट्स है। हालांकि इससे पहले काफ़ी सारे वीडियोस आपने इस माइक्रोफोन के ऊपर आपने अनबॉक्सिंग के वीडियो देखे होंगे, लेकिन फिलहाल अभी 2019 के अंदर यहाँ पर मैं इसे अनबॉक्स कर रहा हूँ और अभी इस फोन के अंदर क्या क्या मिलता है हमें, अभी इस बॉक्स के अंदर हमें क्या क्या मिलता है ये मैं आपको स्पेशली यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले इसके बॉक्स कंटेंट को हम देख लेते हैं कि अभी 2019 में इसके बॉक्स कंटेंट क्या क्या है और फिर इसे प्रैक्टिकली हम टेस्ट करेंगे। मैं जो है इसे कंपेयर करने वाला हूँ जो फ़ोन है मेरा Asus Zenfone Max Pro M1 जो 6GB रैम वाला वेरिएंट है वो और इसके ऑडियो को। तो यहाँ पर आप वीडियो के एंड तक बने रहिए अगर आप इससे जानना चाहते हैं कि दोनों की क्लैरिटी में कितना डिफरेंसेस है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे पास है बोया BY-M1 माइक्रोफोन, कंडेंसर माइक्रोफोन है, लेवलियर माइक्रोफोन है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं इसका मॉडल नंबर यहाँ पर दिया हुआ है। साथ ही यहाँ पर स्क्रैच कोटिंग यहाँ पर हमें मिल जाती है जो हम वेरीफाई कर पाएंगे, जिसके ज़रिए वेबसाइट दी है, यहाँ विजिट करना है। इसे स्क्रैच करने के बाद एक कोड आएगा, उसे उस वेबसाइट पर इंटर करना है और उसके बाद जो यहाँ पर जब आप इसे इंटर करके ओके करोगे तो यहाँ पर ये आपको बताएगा कि ये प्रोडक्ट जो आपके पास है ये जेन्युइन है या नहीं, क्या ये डुप्लीकेट तो नहीं। दोस्तों बहुत सारे डुप्लीकेट प्रोडक्ट भी यहाँ पर मार्केट में अवेलेबल हैं, तो इसके लिए यहाँ पर ये वेरिफिकेशन के लिए हमें इस तरीके की कोडिंग दी होती है जहाँ पर आप स्क्रैच करके इसे आप देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर बैक साइड में अगर हम आते हैं, यहाँ पर फीचर्स बताए हैं इसके अंदर। यहाँ पर आपको क्या क्या मिल जाता है, यहाँ पर बोला है हमें कि क्लिप ऑन माइक फॉर स्मार्टफोन, DSLR, कैमकॉर्डर, ऑडियो रिकॉर्डर, PC ETC मीन्स मैक्सिमम प्लेसेस और डिवाइसेस पर यहाँ पर ये काम करने वाला है। सिर्फ कुछ फीचर फ़ोन जो पुराने फ़ोन है उसमें ये नहीं काम करता है। और उसके बाद यहाँ पर उसके बारे में और कुछ यहाँ कुछ जनरल सी चीज़ें लिखी है, कुछ स्पेसिफिकेशन यहाँ पर हमें दिए है। MRP आप देख सकते हो, MRP यहाँ पर दिया हुआ है 1650, लेकिन एक्चुअल में यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ पर मैंने इसे 814 रुपये में ख़रीदा है। इसकी प्राइस जो है ये वैरी करते रहती है, 800 के अराउंड आपको जो है वो अमेज़ॉन से ये आसानी से मिल जाएगा। आप जब आप इसे ख़रीदना चाहो तो इसे आप वेरीफाई कर सकते हो। चलिए मैं इसे सबसे पहले तो अनबॉक्स कर लेता हूँ क्या कि इसमें फ़िलहाल अभी बॉक्स कंटेंट कंपनी दे रही है। यानी पुराने वीडियो तो काफ़ी सारे आपने देखे होंगे, लेकिन फ़िलहाल अभी क्या इसके अंदर मिल जाता है ये हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हमें जो मेन पाउच है, ओके, यहाँ यूज़र मैनुअल पहले हमें दिया हुआ है, कुछ इंस्ट्रक्शंस हमें दिए हैं किस तरीके से इसे आपको यूज़ करना है और साथ ही यहाँ पर जो है वो वारंटी कार्ड दिया है, ओके, वारंटी कार्ड है। और उसके बाद यहाँ पर बॉक्स में कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पर जो मेन पाउच है हमारा, जिसके अंदर हमें सारा कंटेंट इसका दिया हुआ है। तो क्या क्या हमें मिल जाता है, चलिए यहाँ पर एक इसके अंदर और एक पाउच है, कंडेंसर यहाँ पर कनेक्टर हमें दिया है, बैटरी दी है, क्लिप दिया है और यहाँ पर विंड स्क्रीन दी है जो आपको माइक्रोफोन पर लगाना होता है आपके। तो यहाँ पर चलिए यहाँ पर ओके, यहाँ पर सिलिका जेल, ओके, यहाँ पर उसके बाद हमें मेन हमारा डिवाइस जो है माइक्रोफोन ये मिल जाता है। यहाँ पर जो है वो कंडेंसर है, आप देख सकते हैं। उसके साथ ही यहाँ पर माइक्रोफोन है, इसमें आपको जो है क्लिप यहाँ पर लगाना होता है और बिल्ड क्वालिटी तो ठीक ठाक है प्राइस रेंज में। जैसे कि हम जानते हैं कि इस प्राइस सेगमेंट के अंदर यहाँ पर ये बहुत ही बेस्ट माइक्रोफोन माना जाता है नॉइज़ कैंसलेशन के लिए, क्लियर वॉइस के लिए। मोस्टली यूट्यूबर इसे यूज़ करते हैं। तो चलिए यहाँ पर ये माइक्रोफोन, यहाँ पर हमें उस फोम को लगाना है जो फोम विंड स्क्रीन हमें मिला है और यहाँ पर क्लिप इंसर्ट करनी है। उसके बाद हमें इसे हमारी कॉलर पर लगा लेना है। 3.5 mm जैक यहाँ पर हमें दिया हुआ है। बस इतना ही है इसका कंटेंट, ज़्यादा तो कुछ इसके अंदर मिलता नहीं है। सिर्फ अभी फ़िलहाल मैं आपको जो है इसे प्रैक्टिकली टेस्ट कराता हूँ कि किस तरीके से यहाँ पर इसे हमें यूज़ करना है। तो यहाँ पर कुछ और चीज़ें हम देख सकते हैं। बोया का ब्रांडिंग यहाँ पर दिया हुआ है, 2
और स्विच यहाँ पर दिया हुआ है 2 चीज़ों के लिए, जैसे कि यहाँ पर ऑफ अगर आप करते हो या फिर स्मार्टफोन पर यूज़ करना चाहते हो तो स्विच आपको ऑफ पर रखना है। अदरवाइज़ किसी और डिवाइस में अगर आपको इसको इस्तेमाल करना है तो स्विच आपको कैमरा या कैमकॉर्डर या जो भी आप डिवाइस मोबाइल के अलावा यूज़ करना चाहते हो तो वो यहाँ पर आपको रखना है। तो यहाँ पर अगर आप मोबाइल पे करना है तो स्विच ऑफ कर लीजिए। यहाँ पर ऐसे क्लिप भी आप कर सकते हो। साथ ही यहाँ पर जो है इसके अंदर हम देख सकते हैं इसमें यहाँ पर एक बैटरी कंपार्टमेंट है जहाँ पर आपको बैटरी को इंसर्ट करना है। एक यहाँ पर जो एक इस तरीके से दिया हुआ है लॉक, हम देख सकते हैं। यहाँ पर इसे हटाकर यहाँ पर एक बैटरी जो हमें इस पाउच में मिली है इसे इंसर्ट करना है, जो बैटरी कंपनी की तरफ से ही हमें मिल जाती है। तो इंसर्ट करने के बाद इसे आपको इस्तेमाल करना है, लेकिन जब आप इसे मोबाइल में इस्तेमाल करोगे देन इस बैटरी को इंसर्ट करने की ज़रूरत तो नहीं है हमें। चलिए प्रैक्टिकली इसे टेस्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं क्या इसका एक्चुअल में। हम ये भी बोल सकते हैं इस वीडियो के अंदर कि यहाँ पर एक क्विक कंपैरिजन है हमारे Asus ZenFone Max Pro M1 के ऑडियो नॉइज़ कैंसलेशन और ऑडियो रिकॉर्डिंग के अंदर और इस फ़ोन के अंदर। क्योंकि मैंने जब इसे ख़रीदना चाहा तो मैं सोच रहा था कि कहीं ऐसे वीडियो मुझे मिल जाए कि जिसमें इसका कंपैरिजन हो, यानी Asus ZenFone Max Pro M1 और बोया का, लेकिन एक्चुअल में मुझे ऐसे वीडियो तो कहीं नहीं मिला। तो इस वीडियो का अनबॉक्सिंग बनाने से पहले ही मैंने सोचा था कि मैं इसका कंपेरिजन कर लेता हूँ, क्योंकि अनबॉक्सिंग और इसके फीचर रिव्यू के बारे में काफ़ी सारे वीडियो ऑलरेडी बन चुके हैं। तो चलिए अभी मैं आपको उसको Asus ZenFone Max Pro M1 और इसमें क्या डिफरेंस है ये बता देता हूँ। सो फ्रेंड्स, अभी आप जो आवाज़ सुन रहे हैं ये Asus ZenFone Max Pro M1 के इनबिल्ट माइक्रोफोन से आपको आ रही है। और जिस जगह पर मैं रिकॉर्ड करता हूँ मेरे रूम के अंदर, तो यहाँ पर मेरा सीलिंग फैन जो है ऑन है और आमतौर पे मैं इसे ऑफ करके ही रिकॉर्डिंग करता हूँ। और ये फ़ैन की आवाज़ आपको और किसी वीडियो में सुनने को नहीं मिलेगी, लेकिन एक्चुअल में यहाँ पर मैंने जानबूझकर इसे ऑन रखा है ताकि थोड़ी सी नॉइस जनरेट हो और हम इसे यानी बोया BY M1 को प्रैक्टिकली चेक कर पाए कि किस तरीके का वॉइस को यानी नॉइस को रिड्यूस करता है। तो यहाँ पर इसे हम प्रैक्टिकली टेस्ट करेंगे। फ़ैन की आवाज़ ये कम कर रहे हैं नहीं, इसे हम प्रैक्टिकली यहाँ पर जो वो टेस्ट करने वाले हैं। तो इसे मैंने ऑन करके रखा है। तो फिलहाल अभी आप देख सकते हैं बोया BY M1 जो है मैंने अटैच नहीं किया है। और चलिए मैं इसे लगाता हूँ और ऑन करने के बाद कितनी ये फ़ैन की आवाज़ को रिड्यूस कर रहा है। हालांकि फ़ैन मेरे एग्जैक्ट ऊपर है और फ़ैन की आवाज़ काफ़ी तेज़ी से आती है यहाँ पर, तो इसके लिए मैं इसे ऑफ कर देता हूँ। लेकिन अभी चलिए देखते हैं कि इसे लगाने के बाद कितनी नॉइज़ जो है वो रिड्यूस होती है। तो चलिए यहाँ पर फिलहाल अभी मैं इसको Asus ZenFone Max Pro M1 में ही अटैच कर लिया। देखिए तो यहाँ पर फिलहाल अभी जो है ये जैसे कि आवाज़ जो है वो काफ़ी तेज़ है फ़ैन की, इसके लिए यहाँ पर मैं इसे यहीं पर लगाना चाहूँगा। अगर आप थोड़ा सा नीचे, मैं मेरे रूम लेवल के हिसाब से, मतलब फ़ैन जो है वो काफ़ी करीब में है, तो अगर मैं इसे मैं थोड़ा सा नीचे करूँगा तो डेफिनेटली नॉइस जो है ये भी जनरेट करेगा, ये नहीं करेगा लेकिन ये रिड्यूस नहीं करेगा, कम करेगा। लेकिन फिलहाल अभी अगर मैंने इसे ऊपर की तरफ लगाया है, थोड़ा सा अगर मैं लाउडली बोलता हूँ तो ये अच्छी तरीके से जो है वो वॉइस को रिड्यूस कर देता है। तो फिलहाल अभी आप प्रैक्टिकली यहाँ पर वॉइस को जो है वो जज कीजिए। अगर मैं थोड़ी देर खामोश रहता हूँ, जैसे कि अगर मैं रुक जाता हूँ, तो अभी आप देखिए कि फ़ैन की जो आवाज़ है वो क्लियरली सुनाई दे रही। लेकिन अगर मैं कंटिन्यूसली बोलता हूँ, थोड़ा सा लाउडली अगर मैं बोलता हूँ, तो नॉइज़ जो है ये काफ़ी अच्छी तरीके से इसकी रिड्यूस हो जाती है। तो दोस्तों मैं तो आपको रिकमेंड करूँगा कि ये अगर आप एक यूट्यूबर हैं और या तो फिर एक वीडियो क्रिएटर हैं और अगर आप अच्छी वॉइस यानी बगैर नॉइज़ की वॉइस अगर रिकॉर्ड करना चाहते हैं आपकी वीडियो के लिए, तो मैं भी आपको रिकमेंड करूँगा, ये बेस्ट जो माइक्रोफोन जो है वो हो सकता है। सो फ्रेंड्स, अगर आप बोया BY M1 को अपने मोबाइल में इस्तेमाल करना चाहे तो किस तरीके से हम कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर एक बात आपको मैं क्लियर कर देता हूँ कि ये डायरेक्टली आपके मोबाइल को सपोर्ट नहीं करेगा। यानी बहुत सारे मोबाइल ऐसे हैं जो डायरेक्टली यानी जिनका कैमरा ऐप जो है ये एक्सटर्नल माइक्रोफोन को सपोर्ट करता है। लेकिन जैसे कि अगर मैं अपनी बात करूँ, Asus ZenFone Max Pro M1 में यूज़ करता हूँ और इसका कैमरा ऐप जो है ये किसी एक्सटर्नल माइक्रोफोन की रिकॉर्ड की हुई वॉइस को सपोर्ट नहीं करता। यानी अगर मैं किसी चीज़ को जो इसका कैमरा है इससे रिकॉर्ड करता हूँ तो ये इसके खुद के माइक्रोफोन से जो आवाज़ को रिकॉर्ड करेगा, ना ही के एक्सटर्नल माइक के। यानी यहाँ पर हमें तो लगता है कि हमने तो इसे अटैच कर लिया, लेकिन प्रैक्टिकली कोई नॉइस रिड्यूस नहीं होता है और कोई भी इफेक्ट हमें देखने को नहीं मिलता। तो फिर इसके लिए हमें क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर अगर आपके एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर इनकेस अगर आपको ये सपोर्टेड नहीं है आपके फ़ोन में और आप इसे यूज़ करना चाहते हैं, तो आपको कैमरा ऐप नाम का एप्लीकेशन जो है ये प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा। इसके अंदर आपको सेटिंग जो है वो मिल जाएगी। आगे किसी वीडियो के अंदर मैं आपको प्रैक्टिकली बता दूंगा कि अगर आपको इस एंड्रॉयड फ़ोन से अगर बोया BY M1 को कनेक्ट करना है, उसका आउटपुट अगर क्लियरली लेना है तो किस तरीके से आप कर सकते हो। तो दोस्तों ये था वो प्रैक्टिकल टेस्ट जो मैं आपको बताना चाहता था। फ़ैन ऑलरेडी ऑन है
और यहाँ पर जो है आप प्रैक्टिकली इसे टेस्ट कीजिए और कमेंट में लिखकर जरूर बताइए कि ये माइक्रोफोन से रिकॉर्ड की हुई आवाज़ अच्छी है या जो मैं पहले करता था वो। तो आपके वैल्यूएबल कमेंट जरूर शेयर कीजिए।